हेलो दोस्तों, नमस्कार। बीके हिंदी में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि अपने नाम का रिंगटोन कैसे बनाते हैं। तो अगर जो आपको सीखना है अपने नाम का रिंगटोन बनाने के लिए तो ये वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। इससे पहले मैं एक मैसेज देना चाहता हूँ कि यूट्यूब पे मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियो बनाते रहता हूँ। जब भी आप वीडियो देख रहे होंगे यूट्यूब पे, तो जैसे एक वीडियो मेरा है अपने मोबाइल से अपने आँखों को कैसे बचाएं, तो यहाँ पे नीचे में देखिए सब्सक्राइब का बटन रहेगा, वहाँ से सब्सक्राइब क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियो बनाते रहता हूँ। तो चलिए अपने वीडियो की तरफ सीधे चलते हैं। तो रिंगटोन बनाने के लिए किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए। मैं क्रोम ब्राउज़र ही ओपन कर लेता हूँ और उसमें टाइप कर दीजिए FDMR। जैसे मेरा नाम है विजय, तो मैं विजय टाइप कर देता हूँ और सर्च कर दीजिए। ये देखिए यहाँ पे 1 के रिंगटोन आ गया। मिस्टर विजय प्लीज़ पिकअप द फ़ोन डाउनलोड। ये देखिए ऐसे सब आ गया। मिस्टर विजय योर फ़ोन इज रिंगिंग। मिस्टर विजय योर फ़ोन इज रिंगिंग। ऐसे ऐसे ये देखिए दुनिया भर के बन के आ गया। विजय जी की आपको कोई मिस कर रहा है, ऐसे ये देखिए विजय जी फ़ोन रिसीव कीजिए ना। विजय पिकअप द फ़ोन। हिंदी में भी आएंगे। ये देखिए ये सब नीचे भी इस पर सर्च करेंगे तो बहुत सारे आ जाएंगे। तो मैं कोई एक सिंपल सा डाउनलोड करके आपको दिखा देता हूँ कि आपको जो पसंद आए सर्च करके डाउनलोड कर लीजिए। इसमें बहुत सारे ऐड्स आते हैं। देखिए अभी इसमें कौन सा समझ में आ रहा है आपको कि कौन सा डाउनलोड करना है। ये देखिए मैं क्लिक करता हूँ। ये देखिए ये एप्लीकेशन डाउनलोड होने वाला है। APK लिखा है तो समझ लीजिए तो वो ऐप डाउनलोड हो जाएगा। तो इसके लिए आप कुछ भी, मैं कोई भी डाउनलोड एक करके आपको दिखाता हूँ। ये जैसे विजय जी आपको कोई मिस कर रहा है, ऐसे करेंगे। ये देखिए क्लिक ऑन डाउनलोड बटन टू विजिट डाउनलोड पेज। तो ये यहाँ डाउनलोडिंग है, उस पर क्लिक कर दीजिए। बहुत सारे ऐड्स भी आते रहते हैं, इसके लिए बराबर जगह पे ही क्लिक कीजिए। ये देखिए ये देखिए यहाँ पे अब हम इसको सुन सकते हैं। मिस्टर विजय जी आपको कोई मिस कर रहा, प्लीज पिक अप द फोन। मिस्टर विजय जी आपको कोई मिस कर रहा, प्लीज पिक अप द फोन। मिस्टर विजय जी। अब इसको डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे क्लिक कर थोड़ा सा प्रेस करके रखिए और ये देखिए डाउनलोड का ऑप्शन आ गया। ये देखिए ये डाउनलोड हो रहा है। डाउनलोड हो गया। अब मैं आपको इसको अपने फाइल में सुना भी देता हूँ। ये देखिए फाइल ब्राउज़र में म्यूजिक में अभी मैंने जो डाउनलोड किया था, विजय जी आपको कोई मिस कर रहा है। ये देखिए प्ले किया अभी। कोई मिस कर रहा, प्लीज तो इस तरह से आप बना सकते हैं। मिस्टर विजय।